हेलो फ्रेंड्स, वेलकम टू होम्यो एकेडमी। मैं सिर्फ डॉक्टर शुभम। आज मैं आपको इस वीडियो में कुछ रेयर ट्रिगर्स बताऊंगा जिसके कारण कफ जो है वो एग्रीवेट हो जाता है और बढ़ जाता है। तो चलिए देखते हैं। तो कफ, तो फर्स्ट है कफ एग्रीवेटेड आफ्टर डांसिंग। ये नॉर्मली इन्हें कफ नहीं रहता, लेकिन उनका डांस ख़त्म होने के बाद उन्हें कफ स्टार्ट हो जाता है। तो इसमें हम पर्टिकुलरली पल्सेडिला दे सकते हैं। सेकंड है कफ एग्रीवेटेड बाय कंपनी। ये पेशेंट को अकेला रहना बहुत पसंद रहता है। अगर उसे किसी ने गलती से भी कंपनी देने की कोशिश की तो उसे कफ स्टार्ट हो जाएगा। तो इसमें हम पर्टिकुलरली एम्ब्राग्रेसिया और बराटा कफ दे सकते हैं। थर्ड है कफ एग्रीवेटेड बाय फॉग। सो जैसे ही कुछ सुबह के समय कोहरा दिखेगा या शाम के समय या विंटर के समय ऐसे कोहरा दिखेगा, उस कोहरे में जाने के बाद जो कफ स्टार्ट हो जाएगा, इसमें हम पर्टिकुलरली सेपिया दे सकते हैं। फोर्थ है कफ एग्रीवेटेड बाय हैप्पी सरप्राइज। कुछ भी अच्छी न्यूज़ आएंगी या कुछ सरप्राइज़ किसी ने अगर दिया तो उसके बाद में उसे कफ स्टार्ट हो जाता है। तो उसमें हम पर्टिकुलरली एकोनाइट और मर्क्यूरियस सॉल्ट दे सकते हैं। फिफ्थ है कफ एग्रीवेटेड बाय नॉइस। जैसे ही कुछ ज़्यादा नॉइस आएगा, कुछ डीजे रहेगा या फिर कुछ स्पीकर्स रहेगा, ज़ोर से सॉन्ग्स रहेंगे, कुछ भी अगर ज़ोर से नॉइज़ रही तो उसके कान में बहुत ज़्यादा दर्द रहता है और उसके बाद में उसको कफ स्टार्ट हो जाएगा। तो उससे पर्टिकुलरली हम अर्निका दे सकते हैं और एसिड फॉस भी दे सकते हैं। सिक्स्थ है कफ एग्रीवेटेड बाय पोटैटोज। पर्टिकुलरली पोटैटोज खाने में आने के बाद ही उसे कफ स्टार्ट होता है। इसे हम पर्टिकुलरली एल्यूमिना दे सकते हैं। सेवन्थ है कफ एग्रीवेटेड बाय सन। जैसे वो धूप में जाएगा या धूप से आएगा, उसे वो टाइम पर कफ स्टार्ट हो जाता है। उसमें हम पर्टिकुलरली एंटीम टाट दे सकते हैं और कोका भी दे सकते हैं। एट्थ है कफ एग्रीवेटेड बाय रिंजिंग माउथ। माउथ वॉश करते समय या फिर टीथ ब्रश करते समय उसे कफ अचानक से स्टार्ट हो जाता है। उस समय पर्टिकुलरली हम कोकस कैक्टी दे सकते हैं। नाइन्थ है कफ फ्रॉम क्लोजिंग आइज एट नाइट। जैसे ही वो आंखें बंद करेगा रात को सोने के समय पर, उसे कफ स्टार्ट हो जाएगा, तब हम उसे हिफार सल्फ दे सकते हैं। टेंथ है कफ फ्रॉम सनसेट टू सनराइज। तो इसे हम पर्टिकुलरली ऑरम मेड दे सकते हैं। 11th कफ वाइल राइटिंग। जैसे वो लिखना शुरू करेगा उसे कफ स्टार्ट हो जाता है। उसमें हम पर्टिकुलरली सीना दे सकते हैं। 12th है कफ एग्रीवेटेड बाय कंसोलेशन। तो इसमें हम पर्टिकुलरली आर्सेनिक एल्बम दे सकते हैं। थैंक यू।